इस आदमी ने देखा कि उसके बाकी सभी कुत्ते एक कुत्ते से दूरी बनाकर रखते हैं। सोनिक बाकी कुत्तों से थोड़ा अलग था क्योंकि उसके शरीर पर कोई दाग नहीं था। बस इसी वजह से बाकी कुत्ते उसे अपनाने से कतराते थे। जब भी सोनिक उनके पास जाने की कोशिश करता, वो सब चुपचाप दूर हट जाते। ये सब देखकर मालिक का दिल दुखी हो गया। उसे समझ नहीं आया कि कोई सिर्फ अलग दिखने की वजह से इतना अकेला क्यों हो सकता है। उसने सोनिक को प्यार से देखा और कहा, मैं तुम्हें ऐसे घर में ले आया जहां लोगों ने तुम्हें अलग समझा, लेकिन तुम मेरे लिए सबसे खास हो। जैसे तुम हो वैसे ही बिल्कुल ठीक हो। तुम्हें खुद को बदलने की कोई जरूरत नहीं है। अब मैं तुम्हें सबसे ज्यादा प्यार दूंगा और कभी अकेला नहीं छोड़ूंगा।